साउंड, ठीक है। एटी क्या होती है? एट, एट, ठीक है। तो हमारा जो फर्स्ट वर्ड होता है वो क्या होता है? CAT, कैट। CAT, CAT, कैट। C का कैट। C का साउंड होता है क, CAT, कैट। BAT, बैट, बैट। BAT, बैट। बैट। B का साउंड होता है BAT, बैट। ओके, नेक्स्ट इज रैट, RAT। R की साउंड कैसे होती है? र। कैसे होती है? र साउंड होती है ना, तो रैट, RAT, रैट। R का साउंड होता है RAT, रैट ना। एक आंख निकल लिया। अभी देखो, व्हाट इज दिस? HAT, हैट। H की साउंड कैसे होती है? हैट, देखो हैट। ओके, से HAT, हैट। देखो क्या। H का साउंड होता है HAT, हैट। N साउंड वर्ड्स, तो फर्स्ट वर्ड रहेगा हमारा HEN। H का साउंड होता है HEN, hen, hen। नेक्स्ट वर्ड रहेगा PEN, पेन। P का साउंड होता है PEN, पेन। नेक्स्ट वर्ड है MEN। M का साउंड होता है MEN, men। लास्ट वर्ड रहेगा TEN। T का साउंड होता है TEN, 10। इस तरीके से हमारे सारे क्या हो जाएंगे? ये N साउंड के वर्ड्स हो जाएंगे सारे, N साउंड वर्ड्स। hen, pen, men and 10, N sound words. This is UN, unsound words. तो इसमें हमारा फर्स्ट वर्ड रहेगा SUN, sun। SUN, S का साउंड होता है सन, SUN, सन। नेक्स्ट वर्ड है हमारा GUN, गन। G का फोनिक साउंड होता है हमारा ग, गन, GUN, गन। नेक्स्ट वर्ड है RUN, रन। R का साउंड होता है
RUN, run. नेक्स्ट वर्ड है BUN, बन. बी का साउंड होता है ब बन. नेक्स्ट वर्ड है FUN, फन. FUN, फन. F का साउंड होता है फ. FUN, फन. सारे वर्ड्स हमारे एट वाले होंगे. ओके, फर्स्ट वर्ड